والأول والآخر والظاهر والباطن والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا ومقتدانا أبي القاسم محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في الأراضين مهدي المنتظر أرواحنا وأرواح العالمين لتراب مقدمه الفداء ولعنة الله على أعدائهم ومنكر فضائلهم وغاصب حقوقهم إلى قيام يوم الدين. وقال الله تعالى وهو أصدق القائلين بقية الله خير لكم إن كنتم مؤمنين. صلوات بعض کام ایسے ہیں کہ جو اسلام میں ہیں شریعت میں ہیں لیکن عام طور پر آشنائی نہیں ہے, تو بعض دفعہ میں کوشش کرتا ہوں کہ بعض ان چیزوں سے آشنا کیا جائے تاکہ کبھی اگر اچانک واسطہ پڑ جائے تو انسان گھبرا نہ جائے. انہیں میں سے ایک تو یہ ہے کہ ہمارے ہاں انا للہ و انا الیہ راجعون صرف موت کی خبر پہ کہا جاتا ہے, جبکہ وہ کبھی بھی اور خصوصاً کوئی بھی مشکل وقت ہو. اسی طریقے سے لا حول ولا قوت جو ہے وہ ہمیشہ کسی برائی کو دیکھ کے کہا جاتا ہے لا حول ولا قوت, جبکہ لا حول ولا قوت جب بھی کوئی خداوند تبارک و تعالیٰ کی عظمت کا جلوہ نظر آئے, یعنی کوئی طاقت نہیں ہے کوئی قدرت نہیں ہے سوائے خداوند تبارک و تعالیٰ. اسی طریقے سے سورہ حمد بھی پڑھی جاتی ہے جو بہت اچھا ہے ایصال ثواب کے لیے, لیکن آج ایک سورہ حمد پڑھیں اس نیت سے کہ خداوند تبارک و تعالیٰ اس کے ذریعے سے, کیونکہ سورہ حمد مشکلات کے حل کے لیے بھی ہے بیماریوں سے نجات کے لیے بھی ہے. لہذا ایک سورہ حمد پڑھیں کہ جن مومنین کے نام لیے گئے ان کی شفایابی کے لیے, برادر محترم قاسم کا بھی آپریشن ہوا, ان کے علاوہ جو بھی آپ کے بھائی بہن والد والدہ عزیز رشتہ دار دوست احباب پریشان ہیں بیمار ہیں کوئی قید ہے کوئی بچھڑ گیا ہے کوئی خطرے میں ہے کوئی نرغے میں ہے, اور خصوصاً عراق میں مومنین کی مومنین عزاداروں کے لیے اور دنیا بھر میں عزاداروں کی حفاظت کے لیے رحم اللہ من قرأ الفاتحہ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اور یہ بھی روٹین میں رکھیں کبھی کسی بیمار کے پاس جائیں تو کم سے کم 7 دفعہ, ورنہ بہتر ہے کہ 70 دفعہ سورہ حمد کی تلاوت کریں. اب اگر پاسبل ہے تو اپنے سیدھے ہاتھ سے اس کا سیدھا بازو پکڑیں, نہیں یہ پوسیبل جیسے آئی سی یو وغیرہ میں انسان ہوتا ہے تو کم سے کم 7 دفعہ, وہ اللہ ادھر ادھر کی باتیں کرنے سے بہتر ہے کسی کے لیے انسان کام آئے, 70 دفعہ سورہ حمد کی تلاوت کریں شفا کی نیت سے. یہ فقط ایصال ثواب کے لیے نہیں ہے, ہر کام کے لیے صلوات پڑھیں پر محمد والا. جیسا کہ آپ کے علم میں ایک موضوع گفتگو امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کی ذات مطہر, اور پہلی نشست میں ہم نے توجہ دلائی کہ اگر امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کو کوئی مانتا ہے تو اس کے معنی ہیں یہاں سے لے کر مولا علی اور مولا علی سے لے کر رسول اللہ اور رسول اللہ سے لے کے حضرت آدم تک اس کا سارا معاملہ صاف ہے. لیکن فرض کریں کوئی حضرت عیسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کا احترام کرتا ہے, نہیں پتا نیچے کیا حال ہے. حضرت موسیٰ کا احترام کرتا ہے, باقی نہیں پتا نیچے کیا عالم ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا احترام کرتا ہے, نہیں معلوم کہ ان کے وصی کو ان کے نفس کو ان کی جان کو ان کے خلیفہ واقعی کو مانتا ہے کہ نہیں مانتا. مولا علی کو مانتا ہے, نہیں معلوم آگے کیا حال ہے اس کا. امام جعفر صادق علیہ السلام کو مانتا ہے, نہیں معلوم کہ بعض میں ان کے وصی کو مانتا ہے کہ نہیں مانتا. لیکن اگر کوئی امام زمان علیہ السلام کو مانتا ہے تو یہ بات کنفرم ہے کہ یہاں سے لے کر حضرت آدم تک اس کا معاملہ صاف ہے.
عقیدہ کے اعتبار سے تو یہ آدمی پرفیکٹ ہے. اب ضرورت ہے کہ خداوند تبارک و تعالی ہم سب کو توفیق عطا فرمائے کہ ان کی خواہش کے مطابق بنے. اور پہلا مرحلہ جو ہے وہ عقیدہ ہی ہوتا ہے. ہمارے بعض دفعہ امر بالمعروف میں خود دیندار حضرات مولوی حضرات بھی تھوڑی افراد تفرید کر جاتے ہیں. مثال کے طور پر کسی بے نوازی کو دیکھتے ہیں تو کہتے ہیں تم سے بہتر تو وہ وہابی ہے. یہ سن جو غلط جملہ ہے. جس کا اصول دین خراب ہو اس کا مقابلہ اس سے نہیں ہو سکتا جس کا اصول دین صحیح ہو. کسی کا فروع خراب ہے اس کا مقابلہ اس سے نہیں کر سکتے جس کا اصول خراب ہے. یہاں پہ یہ کہا جائے گا کہ تمہیں شرم آنی چاہیے کہ تم اہل بیت کے چاہنے والے ہو کے تارک الصلات ہو اور وہ دشمن اہل بیت کا چاہنے والا ہو کر جیسی بھی نماز پڑھ رہا ہے بالآخر نماز پڑھ رہا ہے. یہ نصیحت صحیح ہے. مقابلہ کبھی بھی جس کا اصول خراب ہے اس کا مقابلہ اس سے نہیں ہو سکتا کہ جس کا اصول صحیح ہو اس سے فروع خراب ہے. یہ چیز ذہن میں رکھیں. بس نصیحت بھی حساب و کتاب سے ہو. انہی نصیحتوں میں سے ہمارے ایک بات کی جاتی ہے اور جب میں ٹوکتا تھا تو لوگ کہتے تھے کہ آپ بھی جو ہے وہ نماز کے خلاف ہیں. امام حسین نے نماز کے لیے جان دی. کس نے کہا امام حسین نے نماز کے لیے جان دی؟ کہاں لکھا ہے امام حسین نے نماز کے لیے جان دی؟ لکھا ہے ایسا. امام حسین نے شریعت کو بچانے کے لیے جان دی ہے. اس میں سے ایک نماز بھی ہے. وہ نماز کا مسئلہ چل رہا تھا کہ 3 رکعت ہو کہ 4 رکعت ہو، 2 نمازیں ہوں کہ 5 نمازیں ہوں، ظہر کو چھوڑنے کا معاملہ چل رہا تھا کیونکہ ڈیوٹی ٹائمنگز تھے. ایسا ایشو نہیں تھا. جو ہے اسے بیان کیا جائے. فقط تبلیغ کے لیے، اثر کے لیے، نہ کہ نماز اثر، ایک اثر اندازی کے لیے زبردستی کی ڈینٹنگ پینٹنگ کی جائے اور اس کے بعد ایک یہ سوچ کے کہ جی اس سے خاص اثر پڑے گا، یہ سب چیزیں اگر وہ شریعت کے خلاف بات ہو رہی ہے تو ایسی تبلیغ کا کوئی فائدہ نہیں. ہمارے استاد حضرت آیت اللہ العظمیٰ سید مفتی شیعہ فرماتے تھے کہ بڑی جلدی کسی چیز کو حرام کہنا بھی خود حرام ہے. حرام کہنے کے معنی یہ ہیں کہ آپ اللہ کی جانب سے پیغام لائے ہیں، آپ کو پتا ہے یہ حرام ہے. حرام کہنا بغیر دلیل کے یہ خود حرام ہے. صلوات پڑھیں پر محمد وآل محمد. امام زمان علیہ السلام سے ایک تعلق، ہمارا جو اگلا موضوع چل رہا ہے وہ زیارت ہے، لیکن اس کو یہاں بھی بیان کریں کہ ایک کانٹیکٹ ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سے، دعا کے ذریعے سے، کوئی اس میں پرابلم نہیں ہے. فریکشن آف سیکنڈ میں اللہ سے تعلق برقرار کریں، قصہ ختم ہو گیا، کسی کی ضرورت نہیں ہے اس میں. ہاں مزید استغفار کے لیے، شفاعت کے لیے، درجات کے بلندی کے لیے، صحیح معرفت کے لیے معصومین کا توسل ہے ضروری. وہ بالکل ایک الگ موضوع. بالکل اسی طرح سے انبیاء اور آئمہ سے، اور کل ہم نے موضوع ڈسکس کیا تھا کہ زیارات جو ہیں وہ ملائکہ کی بھی ہیں، یعنی ملائکہ کو بھی سلام کرنا ہے. اور کل تفصیل سے صرف ہمارا موضوع یہ تھا زیارات ملائکہ، اور ہم نے کہا کہ بھئی کسی کو کرو نہ کرو ایک ملک سے تو ہمارا تعلق انقریب پڑنے والا ہے. جناب جبرائیل نہیں آنے والے ہمارے پاس، جناب میکائیل کا بھی نہیں معلوم، جناب اسرافیل دور سے سور پھونک دیں گے، لیکن ایک بالکل قریب آنے والا ہے، اس کو ابھی سے سلام کر کے السلام علیکم یا ملائکت الموت. ان میں سے کون سا والا آنے والا ہے؟ سب کو جنرل کر رہے ہیں سلام، تاکہ ان میں سے جو بھی آنے والا ہے کم سے کم ہمارے تعلقات ابھی سے استفار ہو جائیں. صلوات پڑھیں پر محمد والا. پھر تمام انبیاء کی زیارت، آئمہ کی زیارت، اور خصوصاً اس زمانے میں امام زمان علیہ السلام کی زیارت. اور زیارت میں ہمیشہ یہ ذہن میں رکھیں، زیارت اور توسل کے معنی یہ ہیں، فریکشن آف سیکنڈ میں آپ نے کانٹیکٹ کر لیا. کل ہم نے توجہ دلائی کہ ہمیں اپنے آپ کو اچھا نہیں سمجھنا چاہیے لیکن زیادہ برا بھی نہیں سمجھنا چاہیے. زیادہ برا نہیں سمجھنا چاہیے سے کیا مراد؟ اللہ کا شکر ہے خدا رسول اور آئمہ کے ماننے والے ہیں، کیوں اپنے آپ کو زیادہ برا سمجھیں؟ ہاں جیسے وہ ہیں ان کے ہم شایان شان نہیں ہیں، وہ الا دنیا کے ہزاروں لوگوں سے بہتر ہیں، ان کے مطابق نہیں ہیں. لہذا اپنے آپ کو انڈر اسٹیمیٹ کرنا بعض دفعہ اچھا ہوتا ہے، بعض دفعہ برا ہوتا ہے. انکساری بعض دفعہ اچھی ہوتی ہے، بعض دفعہ بہت بری ہوتی ہے. آپ اس انکساری پہ آپ کو یاد دلائیں، کسی کو اچھی اردو نہیں آتی اس کے سامنے انکساری بالکل نہ کریں. آپ کہیں گے خادم
हम अपने बाज दोस्तों से कहते हैं, बाज मोमिन के सामने कभी ना कहो कि मैं अदना तालिब इल्म हूँ, तुमको बिल्कुल जाहिल ट्रीट करेगा, उसको उसको समझ में नहीं आता कि ये जो इनके सारी होती कैसी है। वो फौरन कह देगा कि इसको निकालो बाबा, हम इसको समझ रहे थे आलिम, ये तो खुद कह रहे हैं अदना तालिब इल्म, हम इसको शरीफ आदमी समझ रहे थे, अपने आप को हकीर कह रहा है, इसने खुद लिखा है हकीर, हमें नहीं चाहिए हकीर मौलवी। तो खैर अंडर एस्टिमेट भी करना चाहिए, इनके सारी भी होनी चाहिए, लेकिन हर चीज हद में है। जो अहले बैत से वाबस्ता हो गया, याद रखें कि उसको फकत एक जगह अपने आप को बुरा समझना चाहिए, एक जगह अपनी कमी का एहसास करना चाहिए कि मैं उनके मुताबिक नहीं हूं, बाकी मैं सबसे बेहतर। लेकिन उस बेहतर के माना ये नहीं हम तकब्बुर करें, किसी को मारें तंग करेंगे ना, ये तो बिल्कुल गलत है। हम तो वाज़ह इसको कहते हैं यहूदी ईसाई हिंदू बुद्धिस्ट कन्फ्यूजन जैन सिख हो, मिलो मिलाओ अहले बैत की तरह से उस पर असर डालो, ये नफरतों के जरिए नहीं मामला सही होता, डायलॉग से मामला हल होता है, और इसको हम बार बार कह रहे हैं। तो एक बेहतरीन रविश यह है कि जिस वक्त भी हो इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम से तवस्सुल किया जाए, और कल भी हमने तवज्जो दिलाई कि हमारे उस्ताद फरमाते थे कि हमारे अलावा उनका कोई नहीं है, उनके हमारे उनके अलावा हमारा कोई नहीं है, और हमारे अलावा भी उनका कोई नहीं, हमारे अलावा उनका कोई नहीं है, हमसे हमारे लिए अगर वो रोते हैं तो हमें उनको रुलाना नहीं चाहिए, लेकिन याद रखें वो रोते यूं हैं कि हमसे मोहब्बत है उन्हें, बिल्कुल वैसे ही जैसे कि इंसान अगर परेशान होता है किसी के लिए बात नहीं है, लेकिन जो परेशान कर रहा है वो ये जरूर सोचे कि जो परेशान हो रहा है उसके दिल में तुम्हारी मोहब्बत जरूर है। यानी बच्चे बास परेशान करते हैं माँ बाप को, परेशान करना बुरा है, लेकिन बच्चों को ये सोचना चाहिए कि जो मेरे माँ बाप परेशान हो रहे हैं ये कितनी पॉजिटिव चीज है कि ये मेरे लिए परेशान हो रहे हैं। बच्चा रात को देर में आता है तो बाज दफा कहता है आप क्यों परेशान हो रहे हैं, क्यों, कि उसकी आजादी कम हो रही है, लेकिन वो इस पॉजिटिव चीज को नहीं देखता कि मेरे लिए कोई परेशान होने वाला मौजूद है, ये मर जाएंगे तो कोई तुम्हारे भूख और प्यास पे भी परेशान नहीं होगा, अभी कोई है तो सही कि जो 10 मिनट लेट आने पे परेशान हो रहा है, अभी कोई है तो सही कि जो कहता है कि ऑफिस पहुंचो तो कम से कम मैसेज कर देना, कहता है खबर देते रहना, लेकिन एक वक्त आएगा याद रखें क्योंकि खबर लेने वाला नहीं होगा, लिहाजा इससे पहले कि खबर लेने वाला ना हो, खुसूसन जवान याद रखें कि ये जो माँ बाप हर वक्त अटैच रहते हैं और पूछते हैं और परेशान होते हैं ये नेगेटिव नहीं है, ये पॉजिटिव है, क्योंकि वो मोहब्बत करते हैं, क्योंकि वो मोहब्बत करते हैं। तो इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम को रुलाना तो बिल्कुल गलत है कि खुदावंद तबारक व तआला हम सबको तौफीक अता फरमाए कि हमारी वजह से वो ना रुले, लेकिन अगर रुला भी दिया तो फिर भी सोचें कम से कम वो हमसे मोहब्बत जरूर करते हैं, हमसे लाताल्लुक नहीं है, हमें उन्होंने छोड़ा हुआ नहीं है। और याद रखें हर वो फर्द के जो अहले बैत से मोहब्बत करता है चाहे वो जैसा भी क्यों ना हो, जैसा भी क्यों ना हो से क्या मुराद, फासिक और फाजिर हो, जैसा भी क्यों ना हो, लेकिन क्योंकि वो अल्लाह रसूल और आइम्मा से मोहब्बत करता है, इस इमामत के रिश्ते की इमामत की वजह से उसका खुद ताल्लुक है इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम से, जैसा भी क्यों ना हो। बाज़ वालों कहते भी थे कि आप तो भाई हम समझते हैं बाज़ दफ़ा बहुत सख्त है, बाज़ दफ़ा बिल्कुल नरम हो जाते हैं, ऐसा लगता है बहुत ज़्यादा आप जो है वो ब्रॉड माइंडेड है, ऐसा लगता है बहुत ज़्यादा आप लिबरल हैं, मैं कहता हूँ ना ना जो दीन का मसला है वो है। मिसाल के तौर पे एक आध दफ़ा खबर आई मसला किसी सिंगर की, अल्लाह उनको जन्नत नसीब करे, हम कहेंगे अल्लाह जन्नत सिंगर को नसीब करे, हूँ क्यों, खाली सिंगिंग बुरी होती है, हम बुरे नहीं हैं, यानी अपने ज़हन में डाल लिया हम सबसे अच्छे हैं, मुमकिन है कि हमने किसी का दिल तोड़ा हो कि जो उसके हज़ार गानों से ज़्यादा बुरा हो, मुमकिन है उससे अच्छे हों, लेकिन खुदा रसूल और आइम्मा के चाहने वाला या चाहने वाली जो भी हो दुनिया से जाए इस इमामत के रिश्ते की वजह से, नबूवत के रिश्ते की वजह से, तौहीद के रिश्ते की वजह से, अगर उसके लिए हम दुआ कर लें तो बुराई है, याद रखना चाहिए। लिहाजा सूरह फातिहा में फकत अपने माँ बाप को याद ना रखें, आपको जो जो भी याद आए और लगे कि ये भी अहले बैत का चाहने वाला था, ये भी अहले बैत की चाहने वाली थी, इसका काम खराब था, इसका ये गलत काम करता था, ये गलत काम करती थी, इनके लिए तो ज्यादा पढ़ें,
और इस एतवार से भी पढ़ें कि देखें ये बिगड़ गए अमल में लेकिन आयमा के दामन को नहीं छोड़ा। और ये जहन में रखें एक चीज कि हमारे यहां लोग चाहते हैं कि जो काफिर हो उसको पक्का काफिर बनाया जाए। अगर किसी में भी आयमा की मोहब्बत जरा सी बाकी है उसका एहतराम करें और उसको यूज करें। ये ना कहें कि आप पूरे ही काफिर हो जाएं। क्या कहें? तुम्हारे दिल में जब आयमा की मोहब्बत है तो और आगे बढ़ो। मिसाल के तौर पर ईरान की एक सिंगर थी, अल्लाह माफ करने वाला है, उनका नाम था हायदा। सियासी एतबार से भी सही नहीं थी। अब कोई सुनेगा तो कहेगा जी हम एजेंट हो गए। आजकल तो एजेंट सबसे आसान चीज हो गई है। बाबा एक औरत अल्लाह रसूल को मानने वाली है गाने में, गुनाहगार है, लेकिन अल्लाह को गाली नहीं दे रही, रसूल को गाली नहीं दे रही, आइम्मा की तौहीन नहीं कर रही। उसका कॉन्सर्ट था और कहा कि आप फलाने का वो सुना दें, या शायद तेहरान में था इनकलाब से पहले। तो उसने कहा कि नहीं, बात आ गई थी शायद यहां पर या वहां पर, बिलाखिर लाखों में या उधर मिलियंस में आ गई थी, मशहूर ईरान में। उसने कहा कि नहीं नहीं नहीं, आज मैं नहीं कर सकती क्योंकि आज जो है मैंने शराब पी थी, नहीं लाऊंगी आज मौला का नाम जबान। उसने अली भी नहीं कहा, नहीं लाऊंगी आज मौला का जबान पे नाम, पहले बताते मुझे, आज मैं बिल्कुल पाक नहीं। अब यहां पर कहा जाएगा ये खातून आइडियल है ना, शराब पीने वाला कैसे आइडियल हो सकता है? लेकिन आया दुश्मन अली है। मौजू यहां पर है जो समझना चाहिए और आजकल हमारे मोमिन इसको नहीं समझ रहे। ये शराबी बेपर्दा खातून का मुकाबला उस दाढ़ी वाले हाफिज से, नमाजी से, हाजी से कि जिसके दिल में बुग़्ज़ अली हो सकता है? सुभान अल्लाह। अभी को सुनाया कहते हैं जी आप मलंग हो गए, हम 50 गलत चीजों की मलंगों की मुखालफत करते हैं। लेकिन यहां पर एक वाज़े मयार है कि जिसका अमल खराब है लेकिन दुश्मन खुदा रसूल और आइम्मा नहीं है, उसका मुकाबला उससे नहीं हो सकता कि जो दुश्मन खुदा रसूल और आइम्मा है। ये वाज़े हुक्म खुदावन तबारक व ताला के मुताबिक है, रसूल अल्लाह की हदीस के मुताबिक है। या अली ला युहिब्बुका इल्ला मुमिनुन वला युबग़िदुका इल्ला मुनाफिकुन, के अली तुमसे कोई मोहब्बत नहीं कर सकता मगर यह कि वो ईमान रखता हो। अब ईमान के दर्जात हैं, ईमान अलग है, अमल अलग है। वला युबग़िदुका इल्ला मुनाफिकुन, और कोई बोझ नहीं रख सकता मगर एक मुनाफिक। हमारे बाज दफा लोग जब आते हैं तबलीग करने तो वो खल्त-मल्त कर देते हैं। बस याद रखना चाहिए कि अगर किसी के दिल में खुदा रसूल और आइम्मा की मोहब्बत है तो कोशिश करें उस मोहब्बत के जरिए से उसको उनकी इताअत पे तैयार करें। अब यहां इस खातून को ये नहीं कहा जाएगा आप मौला अली से मोहब्बत करें, मोहब्बत तो उसके पास है। यहां पे कहा जाएगा कि जिसके लिए आप अपनी जबान पर उनका नाम नहीं लाना चाहती वही हस्ती इस नजस चीज को आपकी जबान पे नहीं देखना चाहते, वो खुश नहीं है। वो इससे भी खुश नहीं है कि आप इस जबान से नाम लें, और इससे भी खुश नहीं है, वो इससे भी खुश नहीं है कि उनका पाक नाम इस नजस जबान पर आए, लेकिन वो इससे भी खुश नहीं है कि तुम्हारी पाक जबान के ऊपर वो नजस चीज आए। तुम अली की मानने वाली और चाहने वाली हो, तुम्हारी जबान भी पाक है, कोशिश करो कि वो नजस ना हो। तो अक्सर दीनदार जो है याद रखे वो दीन के ठेकेदार बन जाते हैं। पर ये मैं हमेशा कहता हूं कि हम में से किसी की भी, हम जो ऊपर बैठे, कोई गारंटी नहीं है कि जी हमारा मकाम आप सबसे ज्यादा है। दुआ करनी चाहिए हमें, अल्लाह हमारी मगफरत फरमाए, आप हमारी दुआ करें, अल्लाह एक दूसरे की मगफरत फरमाए। कोई गारंटी किसी की नहीं है। याद रखें कि एक मौत हमारे ईमान को खराब कर सकती है, एक मौत, और एक मौत एक गुनाहगार आदमी के ईमान को सही कर देती है। कितने लोग हैं जो बच्चों के मरने के बाद बेदीन हो जाते हैं, कितने लोग हैं जो बच्चों के मरने के बाद दीनदार हो जाते हैं। दीनदार बेदीन हो जाता है, बेदीन दीनदार हो जाता है। यह वजह है कि कहा जाता है कि दुआ करनी चाहिए आकबत बखैर हो। अभी नहीं पता हमारी आकबत है, आकबत तो शायद 10 साल बाद हो, 20 साल बाद हो, 2 दिन बाद हो, 100 साल बाद हो, 100 तो नहीं, 50 साल बाद हो।
आकबत बखैर हो जिस वक्त दम निकल रहा हो, इंसान उस वक्त अल्लाह राजी हो। बस हमारे बाज़ उलमा फरमाते हैं कि अपना ईमान इमाम ज़मान के हवाले कर दो कि ये मैंने आपको अमानतन दिया। हर वक्त उनसे ताल्लुक में रहो, क्योंकि उनसे अगर ताल्लुक हो गया तो यहां से लेके हजरत आदम यानी अल्लाह सुबहाना व तआला का खुद ब खुद कॉन्टेक्ट है। अल्लाह कहा तो नहीं मालूम आप हजरत आदम को, हजरत नूह को, हजरत इब्राहिम को, हजरत इस्माइल को, हजरत मूसा, हजरत ईसा, रसूलुल्लाह, मौला अली को मानते हैं कि नहीं मानते। बीच बीच में काम खराब हो सकता है, लेकिन अगर आपने कहा या साहिब अज़मान तो कितनी चीजें आ गई हैं, सारी चीजें आ गई। या साहिब अज़मान अदरकनी, सब मिलके फरमाए या साहिब अज़मान अदरकनी, कि ऐ साहिब अज़मान हमें पा लें, हमारी हिफाजत फरमाए, हमें दर्क कर लें, इसके मानो बड़े वो हैं, हमारा अहाता कर लें, हमें संभाल लें। और हमारे जमाने के वो इमाम है जिस वक्त को उनसे तवस्सुल किया जाए। बाद दफा हमने बाद लोगों को देखा है कि अभी कुछ लोगों ने इस किस्म की बात की, तुम लोग करबला जाते हो, हुसैन से मांगने जाते हो, उनको देने जाओ। हमने कहा उनको कौन देगा जाके, है हमें यहाँ नहीं कहना है बहुत मांग लिया अब अल्लाह से नहीं मांगते हैं, हम डिस्टर्ब नहीं करते अल्लाह को, नहीं, अल्लाह से मांगना खुद एक इबादत है, लालच नहीं है। अहले बैत से तवस्सुल और मांगना खुद एक इबादत है कि वो अल्लाह सुबहाना व ताला की एक अजीम निशानी है, मजहर खुदाबंद तबारक व ताला है, उनसे नहीं मांगेंगे तो किससे मांगेंगे। हर हर मौजू जो है अल्लाह रसूल और आइम्मा से डिस्कस करना है, हर हर मौजू, क्योंकि वो हमारे वाली हैं, वो हमारे वारिस हैं। इसी को कहा जाता है तवस्सुल। चाहे आप दुआए तवस्सुल पढ़े दो सफे की, दिल नहीं चाह रहा तो ये पूरी दुआए तवस्सुल हो जाएगी। कौन सी दुआए तवस्सुल, या इमाम ज़मान, या साहिब ज़मान मुश्किल लगता, या इमाम ज़मान, या इमाम ज़मान मुंह से नहीं निकलता, या इमाम मेहंदी, ये मुंह से नहीं निकलता, या इमाम, आपके जहन में या इमाम से क्या मुराद, पूरी दुआए तवस्सुल। अब ये जहन में रखें कि इमाम मदद जरूर फरमा, हम क्या चाहते हैं कि जैसा हम चाह रहे हैं वैसे काम, प्रॉब्लम हमारा यहां पर है, अल्लाह जरूर निकलता है, प्रॉब्लम यह है कि टाइम लिमिट हम अल्लाह को दे रहे हैं, ऑर्डर दे रहे हैं, दुआ नहीं मांग रहे, ऑर्डर दे रहे हैं, इस इतने बज के इतने मिनट पे ऐसे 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 तो हो जाना चाहिए। आपके ख्याल में एक नजरिया जो फैल चुका है कि अंबिया की दुआ फौरन कबूल होती है, ये सही है? अंबिया की दुआ कबूल होती है, कबूल करने वाला अल्लाह है। अंबिया इस बुलंद मकाम के बावजूद भी कभी अपनी दुआ में जल्दी की ख्वाहिश नहीं फरमाते। इंसानों में से खुद उनके लिए एक इम्तिहान ये होता है कि मसलहत के तहत बाज दफा दुआ 10 साल 20 साल के बाद कबूल होती है। सवाल किया जाए हजरत इस्माइल की, हजरत इब्राहिम ने, तो उमूमन जो रिवायतें बयान हुई कि 99 साल के थे, 99 साल के थे तो ये बच्चा नसीब हुआ, तो जब 25 साल के 20 साल के शादी हुई थी तो दुआ नहीं करते थे। अब अगर 20 साल के बाद भी बच्चे के लिए दुआ की, 25 साल मान लें दुआ की, 30 साल के बाद मान लें दुआ की, लेकिन याद रखें दुआ के माने ये नहीं होते जब परेशान हुई दुआ की, दुआ के माने ये होते हैं या अल्लाह हम हर लहजे तेरे मोहताज हैं। हजरत मूसा फरमाते हैं कि मैं आटे में नमक के लिए और जूते में तस्मा बांधने के लिए भी अल्लाह से मदद मांगता हूं। अभी ये जो हम कागज उठा रहे हैं, या फर्ज करें ये गिलास, ये सामने यहां रखा है, हम आमतौर पे कहते हैं बोलना अच्छा है इंशाअल्लाह, लेकिन बाज दफा बगैर बोले भी दिल में होना चाहिए, ये गिलास उठाने के लिए भी अपने आप को चैलेंज न करें कि ये मैं उठा लूंगा, मुमकिन है जाते जाते ऐसे हो जाए। ये गिलास अगर उठा लिया तो अपने जहन में भी चैलेंज न करें कि ये पानी में पी लूंगा, मुमकिन है उससे पहले ये गिर जाए, मुमकिन है इससे पहले मैं मर जाऊं, मुमकिन है इससे पहले जो है मेरी गिरफ्त खत्म हो जाए, मुमकिन है ये मुंह में जाए और मुंह में जाने के बाद एक अजीम नेमत के जिसके लिए कभी किसी ने शुक्र अदा किया है, इसके लिए जब ये नहीं होता तो ट्यूब डलती है, ये नहीं होता तो थूक गिरता है,
हमारे उस्ताद फरमाते थे, किसी ने अंगूठे के लिए शुक्र अदा करते हो, ना बटन लगेगा, ना लिखाई होगी, ना कुछ खुलेगा, तो आलम में बैठे रहोगे, ऐसे करते रहोगे। हम हमेशा जो है अल्लाह से शिकवा ज्यादा करते हैं। सलावत पढ़ें पर मोहम्मद वाले, तो इमाम ज़मान अलैहिस्सलाम से हर वक्त कॉन्टेक्ट करना है। ये नहीं समझना है कि मैंने कल डिस्टर्ब किया है, दोबारा डिस्टर्ब कर दूंगा, उनको नहीं करेंगे तो किसको करेंगे? अल्लाह से नहीं मांगेंगे तो किससे मांगेंगे? अल्लाह के इस खलीफा से नहीं मांगेंगे किससे मांगेंगे? किससे मांगेंगे? अब ये ज़हन में रखें कि नतीजा जरूर निकलेगा अल्लाह से दुआ का। जो नतीजा है आप जानते हैं क्या निकलेगा? कम से कम, बज़ाहिर कम से कम, लेकिन जो सबसे बड़ा नतीजा है वो ये है कि रोज कयामत जब नामा आमाल मिलेगा तो बहुत सारे लोग ये कहेंगे कि ये नामा आमाल हमारा नहीं लगता। ताज्जुब होगा कि ये कहां से इतनी नेकियां आ गई, हमने तो नहीं की थी। तो जवाब मिलेगा वो जो दुआएं मांगी थीं और कबूल नहीं हुई थीं इस पर भी तुम अल्लाह से राजी थे, ये उसका स्वभाव। उस वक्त इंसान कहेगा काश मेरी दुआ कबूल ना हुई। बस दुआ कबूल नहीं हुई फिर दुआ मांगे, दुआ कबूल नहीं हुई फिर दुआ मांगे, लेकिन हाँ लड़ाई वाली नहीं, मसला है या अल्लाह तेरी मसला है। तवस्सुल हमें करना है अंबिया अलैहिस्सलाम से, खुसूसन अशरफुल अंबिया से और बाकी मासूमीन अलैहिस्सलाम से, लेकिन ऑर्डर की सूरत में नहीं, टाइम लिमिट दे के नहीं कि इतने दिन तक हो जाना चाहिए ना, ये बेहतर जानते हैं हमारे लिए। अब इमाम जमान से तवस्सुल करना है, बिला तकल्लुफ करना है, हर काम में करना है, डेली करना है, वही तो अल्लाह की जानिब से फैज का सबब है। रहमतुलिल आलमीन से रहमत ना मांगे तो किससे मांगे? रहमतुलिल आलमीन के ये जानशीन है और इस वक्त खुद ये रहमत है। हमें अशरफुल अंबिया मौला अमीरुल मोमिनीन जनाब सैयद और बाकी आइमा खुसूसन इमाम जमान रहना है। याद रखें 14 मासूमीन में इमाम जमान से कॉन्टेक्ट एक खास वजह से भी है कि उनको, उनसे जब हम कॉन्टेक्ट में रहते हैं तो एक खास हमारा नजरिया है कि ये पाक हस्तियां हैं ये सब के सब। लेकिन इमाम जमान से एक खास तवस्सुल में रहना है, वो किस वजह से रहना है? एक खास चीज को जहन में रख के रहना है कि ये इस वक्त हमारी जैसी जिंदगी इस जमीन में गुजार रहे हैं और ये हमारे जमाने के इमाम हैं, हम इनकी उम्मत हैं और हम जो कयामत में महशूर होंगे यौम नदू कुल्ला उनासिन बे इमामही, तो हम मौला अमीरुल मोमिनीन के बेशक मानने वाले हैं, लेकिन जब निदा दी जाएगी तो हम फौज में होंगे, हम इमाम जबान की उम्मत में से होंगे, न कि इमाम हसन इमाम हुसैन। अब ये और बात है कि खुद इमाम जमान उनकी उम्मत में से होंगे, होंगे सब एक, लेकिन हमें पुकारा जाएगा इमाम जमान अलैहिस्सलाम के नाम से। सलावत पढ़े पर मोहम्मद वाले। अब इस जाने तवज्जो रखेंगे नतीजा जरूर निकलेगा ना, बिल्कुल ऐसा होना है कि नहीं हम नहीं मन्नत मान, हम नहीं तवस्सुल करते इमाम जमान से, क्यों डिस्टर्ब करें, या ये कि जी उन्हें कुछ दो। तो कुछ अर्से पहले, 2-3 साल पहले एक शोशा उठा था कि जी करबला जो लोग जाते हैं और मांगते हैं उन्हें चाहिए कि अल्लाह से माफी मांगे क्योंकि वो हुसैन से मांगने क्यों जाते हैं, उनको दो जाके कुछ। तो हमने कहा कि ये तो बिल्कुल ज़ियारत और ज़ियारत आशूर और जो रवायात उनके खिलाफ है, रवायात में ताकीद है, जाओ और जाने के बाद गुंबद के नीचे दुआ मांगो। उनका मामला जो है वो आम इंसानों वाला नहीं है, उनके लिए होता है कि बाबा हर वक्त इनसे ना करो फरमाइश, हर वक्त किसी से फरमाइश ना करो, लेकिन अल्लाह रसूल और अम्मा के लिए वाला मामला नहीं आएगा कि उनसे हर वक्त फरमाइश ना करो, कभी नाराज ना हो जाए, हर बार फरमाइश ना करो वो कहेंगे कि लोगों पीछे लग गया। ये मामला आम इंसानों का है, उनसे मांगना इस बात की अलामत मानते हैं अल्लाह का जमीन में खलीफा मान रहे हैं। जमीन का आसमान फर्क है आम इंसानों से मांगना और इमाम जमान से मांगना। अब जो इमाम जमान से मांगा जाए तो ये भी जहन में रखें कि फौरन शैतान राह में आता है, इंसान थोड़े दिन में शो करने लगता है मैंने इमाम जमान से कहा फिर मुलाकात हो गई, ये सारे काम भी ना हो, इमाम से मुलाकात हो सकती है लेकिन इरादे और इख्तियार से नहीं। अब यहाँ पे सवाल ये पैदा होगा कि आपने, हमने तवस्सुल किया, मुश्किल हल हो गई, क्या जिसने मुश्किल हल की वो वाकई इमाम जमान थे? ये गुजारंटी वो कैसे, इसको बैलेंस रखना है वरना फिर यहां से एक पीरी मुरीदी शुरू होती है।
जाता है कि लोगों को थोड़ा बेवकूफ बनाया जाए। याद रखें, शैतान हर जगह बैठा है। फर्ज करें कि हम इमाम जमान अलैहिस्सलाम से तवस्सुल करते हैं, अब आप देखें क्या क्या हो सकता है। या इमाम जमान मदद फरमाए, गाड़ी हमारी जा रही थी एक पहाड़ से स्लिप हो गए, सफेद गाड़ी, बर्फबारी कनाडा की, जमान ने तवस्सुल किया, थोड़ी देर में पता चला कि एक आया आदमी यहीं का बाशिंदा है, नॉन मुस्लिम है, दीनदार भी नहीं है, दीनदार से मुराद अच्छा भी नहीं है, उसने हमारी मदद की, ये इमाम जमान है माशाल्लाह। ना इमाम जमान ने हमारी सुनी? हाँ सुनी। वो कैसे सुनी? कि हमने इमाम जमान अलैहिस्सलाम से तवस्सुल किया। अब या तो वो खुद आते, खुद आते तो हमें कैसे पता चलता ये है, बिलाखिर कुछ ना कुछ फरमाते वो। मसलन क्या फरमाते? फर्ज करेंगे फरमा देते कि तुम हमारी इमामत के कायल हो, हम तुम्हें कैसे छोड़ देते। अब में से एक हमने इमाम को बुलाया तो यही होंगे। अब अगर कोई और होता, मुमकिन को फरिश्ता होता है इमाम ने भेजा, मुमकिन उनका वो खास खिदमत गुजार है इमाम ने भेजा, मुमकिन है कि एक मोमिन है जो इमाम ने भेजा है लेकिन पता उसे भी नहीं है मुझे इमाम ने भेजा है, ये भी जहन में रखें। और मुमकिन है किसी काफिर को भेजा है, पता उसे भी नहीं है कि मुझे क्यों किसी ने भेजा है। मिसाल के तौर पर अब हम गिरे हुए थे गढ़े में, हमने तवस्सुल किया, इतने में एक आदमी ड्राइव करते हुए जा रहा था, एकदम से उसकी रख चढ़ गई, गाड़ी उसने पार्क की, सोचा थोड़ा सा मैं अपनी रख को सही करूं, एकदम से उसने देखा कि हम नीचे हैं। अब ये आदमी मुसलमान नहीं है, नेक भी नहीं है, लेकिन इमाम ने क्या किया, हमने तवस्सुल किया, इमाम ने तसर्रुफ से क्या मुराद है, उनके पास विलायत तकवीनी है। आजकल के मौजूदात हमारे ढीले पड़ रहे हैं और कुछ लोग इसको छेड़ रहे हैं, और छेड़ने के बाद सबब पर हो रहा है कि उलमा और मराजे को गालियां दी जा रही हैं। याद रखें, विलायत तकवीनी पे हमारा क्लिप है, एक आधे सफ़े में जो इमाम खुमैनी रिजवानुल्लाह ताला अलैह ने गुफ्तगू फरमाई है, तो उसका इतना सा आपको खुलासा बताऊँ, ज़रूर सुने ताकि अकीदे पुख्ता हों। इमाम फरमाते हैं कि आइम्मा के पास 14 मासूमिन के पास एक विलायत है जिसे कहते हैं विलायत कुल्ली इलाही, कि जिसकी वजह से कायनात का जर्रा जर्रा उनके सामने ताबे है, कायनात का जर्रा जर्रा, और जिस वक्त वो इरादा करें वो हो सकता है। लेकिन क्या पावर किसने दी? अल्लाह ने दी है, अल्लाह के बगैर नहीं है ये। बस यहां हमने कहा या इमाम जमान, वहां पता चला इमाम जमान अलैहिस्सलाम ने फ्रैक्शन ऑफ सेकंड में तसर्रुफ किया, उसकी रख चढ़ी, उसने ठक से आके गाड़ी, बस इमाम जमान ने हमारी तवस्सुल का नतीजा दिया, लेकिन किसी और से नहीं। या ये कि एक मोमिन आ गया, हमें से कोई आ गया, पता हमें भी कुछ नहीं है, हमारे साथ ही हो गया। आपने कहा कि या इमाम जमान वो पैसा जो है ये वाली चीज मुश्किल हो रही है, पता चला कि आपका दोस्त उसी वक्त कहीं और जा रहा था, उसके दिल में इमाम जमान ने फौरन डाला कि जाओ और इससे पूछो, लेकिन उसको कुछ नहीं पता। या ये कि तुम्हारे पास इसका कर्ज है, एकदम से उसके दिल में ख्याल को डाला कि देखो कर्ज अदा कर दिया जाए, देखो तुम्हें अल्लाह ने माल दिया है, जाके किसी की मदद करो, एकदम से वो आया और आपके उसने मुश्किल को हल कर दिया। आपको पता है कि आपने तवस्सुल किया था इमाम जमान अलैहिस्सलाम को, लेकिन उसको नहीं पता कि मुझ पर तसर्रुफ हुआ है, उसको नहीं मालूम कि इस वक्त मैं कहीं जा रहा था तो मेरे दिल में ये डाला किसने, ये डाला हुज्जत खुदा ने कि जिसके हाथ में कायनात का जर्रा जर्रा है, अलबत्ता बे इज़्न खुदाबंद तबारक व ताला कोई काम आइम्मा बगैर ताकत और कुव्वत आइम्मा के नहीं कर सकते। सलवात पढ़ें पर मुहम्मद वाले, आज मुमकिन है कि 2-4 मिनट और ज्यादा हो जाए, इसी ताकत और तसव्वुर तसर्रुफ का जलवा जो है आपको दिखाया जाए। आज का दिन मंसूब है जनाब हबीब इब्न मज़ाहिर से, वो कि इसमें कोई फर्क नहीं पड़ता, याद है हमारी कोशिश होती है जितने ज्यादा जिक्र हो उतना बेहतर है। जनाब हबीब सहाबी रसूल थे, ये याद रखे, लेकिन ये सहाबियत के शोर मचाने वाले उनका जिक्र नहीं करते। मुस्लिम इब्न औसजा सहाबी रसूल थे, उनका शोर नहीं करते।
حجر بن عدی یا حجر بن عدی کے جن کی قبر کو آیس آیس والوں نے کھودا وہ صحابی رسول تھے, ان کا ذکر نہیں کرتے. جناب مسلم ابن عقیل, جناب مسلم ابن عقیل اور جناب حجر بن جناب رشید حجری, اس وقت ہم سے تین کا ذکر کرتے ہیں. یہ تینوں بڑے پکے دوست تھے. البتہ جناب مسلم ابن عقیل بھی بنی اسد کے, ان دو کا ذکر آپ نے سنا ہوا ہے, دو کا ذکر نہیں سنا ہوگا. ایک جناب رشید حجری اور ایک تھے جناب حضرت میثم تمار, ان کا سنا ہوا ہے, ان کا ہم زیادہ ذکر نہیں کریں گے. لیکن آپ کو یہ بتائیں کہ ان کی شہادت 22 ذلحج کو ہوئی ہے حضرت مسلم کے بعد. ہمارے ذہن میں آتا ہے جناب میثم مولا امیر المومنین کے زمانے میں شہید کیے گئے, ایسا نہیں ہے. یعنی امام حسین کے سے 18 دن پہلے شہید ہوئے ہیں. جناب میثم تمار اور جناب رشید حجری یہ لوگ تھے کہ جن کو آئمہ نے علم دیا تھا کہ یہ آنے والے حالات کو جانتے تھے, جس کے بارے میں ارادہ کر لیں, ہمیں دیکھیں, ارادہ کر لیں کہ ان کا مجھے بتانا ہے وہ بتا دیں گے. اور اسی کو کہا جاتا ہے علم منایا و بنایا, حالات کا منایا و بھلایا, آنے والے حالات کا اور پرٹیکولر کسی بھی آدمی کی موت کا بتا دیں گے. آج بھی میں سوچ رہا تھا کہ بعض کرامات, بعض دفعہ سوچیں گے بعض کرامات اولیاء خدا ظاہر کیوں کر دیتے ہیں, جیسے حضرت عبداللہ رضی اللہ عنہ بہجت, کبھی اگر ذکر ہوا تو انشاءاللہ کریں گے اس کا, وہ کیوں کرتے ہیں وہ. آج ہی میں سوچ رہا تھا انشاءاللہ اس کو ڈسکس کروں تاکہ آپ لوگوں کے ذہن میں نہ ہے وہ خود نمائی کرتے ہیں. اگر وہ یہ چیزیں نہ بتائیں تو ممکن ہے ہم آئمہ کے بارے میں شک میں پڑ جائیں. ان کی کرامات کے بعد یہ پتا چلتا ہے کہ یہ ایسے ہیں تو پھر وہ کیا ہوں. دکھاوا نہیں کرتے, وہ انسان کے عقیدے کو مضبوط کرتے ہیں. وہ یہ بتاتے ہیں کہ شک نہ کرنا آئمہ کے بارے میں. ہم جس امام کے بارے میں کہتے ہیں ارواحنا و ارواح العالمین علی تراب مقدمہ الفدا, کہ ہماری اور تمام عالمین کی روحیں فدا ہو جائیں, کس پہ؟ امام زمان پہ نہیں, بہت عظیم چیز ہے وہ. امام زمان کے قدموں پہ نہ, بہت بلند ہے. امام زمان کے جوتے پہ نہ. اب تصور کریں کہ یہ حضرات جب کہتے ہیں, خود امام خمینی کا بھی یہی جملہ تھا, اور اکثر ہمارے مراجع یہی فرماتے ہیں ارواب ہونا ارباب العالمین لتراب مقدمہ الفدا, ان کے قدموں کی خاک پر فدا ہو. یہاں سے ذہن کہتا ہے کہ اگر یہ ایسے ہیں کہ دعا کر رہے ہیں, اپنی معراج سمجھ رہے ہیں کہ ہم ان پر نہیں, ان کے قدموں پر نہیں, ان کے جوتے پر نہیں, ان کے قدموں کی خاک پر قربان ہو گئے نہیں ہیں. امید ہے, دعا ہے, معراج ہے کہ ہم ہو جائیں. بس یہ جو آغائے بہجت اس وقت ہیں, ان کی دعا یہ ہے کہ مجھے ایک معراج ملے. وہ معراج یہ ہے کہ امام زمان کے قدموں کی خاک پر اکاش میں فدا ہو جاؤں. بس یہ اگر ایسا ہے تو وہ کیا ہوں گے. یہی وجہ ہے کہ ان بزرگوں کی سیرت و سنت کو دیکھ کے, ان کے ساتھ رہ کے پتہ چلتا ہے انسان ایک دم گھبرا جاتا ہے کہ بھائی آئمہ علیہ السلام کے بارے میں گفتگو اتنی سادی نہیں ہے. وہاں کے فضائل جو ہمارے پاس آئمہ کے ہیں, یاد رکھیں کہ وہ ان کے مقام کے بہت ہی کم ہیں. وہ شق القمر اشرف الانبیاء کے لیے کوئی بڑی چیز نہیں ہے, وہ ہم سمجھتے ہیں جو بہت بڑا معجزہ ہے. ان کی انگلی کا اثر ہے, ارادہ کیا تقسیم ہو جا ہو گیا. شق القمر رسول اللہ کی اصل فضیلت کو نہیں بیان کرتا, یاد رکھیں. شق القمر رسول اللہ کی اصل فضیلت کو نہیں بیان کرتا. اب آپ کے سامنے بیان ہو جناب حضرت رشید حجری کا واقعہ, اور یہ سب کیونکہ ساتھی تھے جناب مسلم ابن اوسجا, جناب میثم تمار اور جناب رشید حجری. رشید حجری کا یہ عالم ہے, یہاں سے پتہ چلتا ہے کہ جس امام کا ہم ذکر کر رہے ہیں ان کے جب ارد گرد ہیں تو پھر یہ ایسے ہیں تو وہ کیسے ہیں. رشید حجری کا یہ واقعہ ہے, اور یہ بھی ذہن میں رکھیں کہ جو مصائب ہوئے جناب میثم تمار کے ساتھ, عیناً وہی مصائب ہوئے جناب رشید حجری کے ساتھ. ہاتھ پاؤں کاٹے گئے, دونوں کی زبان کاٹی گئی. جناب میثم کے بارے میں دو قول ہیں, یا زبان کاٹی گئی یا لگام ڈالا گیا تھا, ایسے چیر دیا گیا تھا. دونوں قول ہیں.
जनाब रोशायद के बारे में दोनों एक जैसे थे, दोनों कूफे में मारे गए। जनाब रोशायद का ये आलम है कि अबू अराइका के जो खुद शिया मौला अमीरुल मोमिनीन में से हैं, लेकिन जरा अपने आप को छुपाते हैं, क्या देखते हैं कि एक दिन दरवाजे के बाहर बैठे हैं और एकदम से जो है वो जनाब रोशायद हजरी जो है वो आए, उनके घर में दाखिल हो गए। जनाब अबू अराइका अपनी जगह से उठे, उठने के बाद घर गए, घर जाने के बाद कहते हैं खुदा का खौफ करो, तुमने मेरी आल औलाद को बर्बाद करने का, यतीम करने का सोच लिया है, इतने लोगों के सामने तुम मेरे घर में दाखिल हुए। और उबैदुल्लाह इब्न ज़ियाद की फौजें तुम्हारे पीछे लगी हुई हैं, तुम क्यों इस तरह से खुल के सब मेरे घर में आए, फायदा क्या इस तरह घर में आने का। वो मुस्कुराने लगे, इन्होंने इनको पकड़ के तारीख में है कि बांध दिया कि अब तुम यहां से जाना है। बाहर आके उन लोगों के पास बैठे और कहने लगे कि तुम पहचानते हो थोड़ी देर पहले जो एक बूढ़ा आदमी घर में गया था, तुमने देखा किसी को? लोगों ने कहा कि ना। कहने लगे नहीं गया था, कहने कोई नहीं गया। अब इन्हें और खौफ, और क्योंकि वहां के बड़ों में से थे तो अब पहुंचे उबैदुल्लाह इब्ने माजरत इब्ने ज़ियाद की महफिल, वहां जाके बैठे ये देखने के लिए कि मेरी शिकायत हुई है या नहीं हुई। देखते हैं कि उन्हीं के खच्चर पे, किसके? अबू अराइका के खच्चर पे रोशायद हजरी दारुल अमारा में दाखिल होते हैं, सलाम करते हैं। अबू अराइका के रंग उड़ा हुआ है कि अब तो मेरे खच्चर पे भी आ गए बैठ के, अब तो गया मैं। और आने के बाद जो है सबको सलाम करते हैं, जवाब इब्न ज़ियाद अपने पास बिठाता है, हाल अहवाल पूछता है, उसके बाद कहता है कि सही है इंशाल्लाह मिलेंगे ये और वो। बाद में जो है अबू अराइका कहते हैं कि ये तो कहने लगे कि वो कहता है इब्न ज़ियाद कि ये शाम से एक हमारा जानने वाला है वो आया था। अब यहां से ये निकले और जाने के बाद देखा तो वो उसी आलम में बंधे हुए थे। कहा कि अच्छा बाबा अब तुम्हें जहां जाना है जाओ, ये एक हल्की सी झलक है जनाब रोशायद हजरी सलवात पढ़े उनके दर्जात की बुलंदी है। बनी असद के लोगों ने एक दफा देखा एक जगह के ये दो बूढ़े गुफ्तगु कर रहे हैं और एक खास तरीके से कर रहे हैं, और इस गुफ्तगु के पीछे याद रखें बुजुर्ग करते हैं वही उसके पीछे लॉजिक है, ताकि आज नहीं तो कल इनका ईमान कभी हो जाए, इसी वजह से वो गुफ्तगु आज हम तक पहुंची है। मुमकिन है कि उस दिन लोग बुरा कहे, लेकिन आज नहीं कह रहे। वो भी एक चंद दिनों के बाद समझ गए थे कि वो उन्होंने गलत कहा था। बनी असद के चंद लोग बैठे हैं और जनाब मैसम तम्मार और जनाब रोशायद हजरी और जनाब हबीब इब्न मज़ाहिर ये दोनों आते हैं, और बनी असद का जहां बैठक है वहां पर आपस में इन दोनों ने मुलाकात की है, और दोनों के घोड़ों की गर्दनें तारीख में बयान हुआ कि इस तरह से है। क्या मुराद? अभी बिल्कुल सामने सामने हो गए, और यहां मुस्कुरा के जनाब हबीब इब्न मज़ाहिर कहते हैं कि मैं देख रहा हूं कि दारुल रिस्क में खरबूजे बेचने वाले को अनकरीब सूली पे चढ़ाया जाएगा। किसको कह रहे हैं? जनाब मैसम तम्मार के लिए दोनों चीजें हैं, वो खजूर भी बेचते थे और कूफे में एक जगह है वहां पर खरबूजा भी बेचते थे। ये मैं देख रहा हूं, और उसमें खास है वो कि मैं देख रहा हूं कि जिसकी पेशानी से आगे से बाल उड़े हुए हैं उसे सूली पे चढ़ाया जा रहा है और हाथ पांव को काटा जा रहा है। वो वहां से मुस्कुरा के कहते हैं कि मैं भी देख रहा हूं उस सुर्ख चेहरे वाले को कि जिसकी दो जुल्फें हैं उसे अली और औलाद अली की मोहब्बत में कत्ल करके उसका सर कूफे में लाया जा रहा है। किसका? हबीब इब्न मज़ाहिर। अब ये जो इनकी गुफ्तगू है ये एक दूसरे के लिए नहीं है,
ये आइंदा के लिए इन जाहिलों के ईमान को मजबूत करने के लिए इन दोनों ने कहा कि तुम लोग किस किस्म के झूठे लोग हो। इतने में पहुंचे जनाबे रुशैद हजरी, पूछा कुछ देर पहले तुमने देखा है मेसम को और हबीब को? कहा कि हाँ, वो दोनों झूठे यहीं थे। कि क्या झूठ बोल रहे थे? कहने लगे, एक कह रहा था मैं देख रहा हूं तो मैंने करीब हाथ पांव कटे जाएंगे और सूली पे चढ़ाया जाएगा, दूसरा कहने लगा तुम्हारा सर जो है फर्जंद रसूल की हिमायत में काटा जाएगा और कूफे में लाया जाएगा। तो उस पर जनाब रुशैद हजरी फरमाते हैं, अजब मैं समय तम्मार एक बात बताना भूल गए कि हबीब का सर लाने वाले को 100 दिरहम ज्यादा दिए जाएंगे। कहने लगे, अभी दो झूठों से जान छूटी, तीसरा झूठा भी दास्तान सर आ गया। ऐनन यही हुआ। कुछ दिन के बाद हजरत मैसा में तम्मार के साथ ये सब कुछ हुआ और ये वाकया हुआ 22 ज़िलहिज को। और उसके बाद जब 10 मुहर्रम को जनाब हजरत हबीब इब्ने मज़ाहिर की शहादत हुई और उसके बाद 12 को ये सर कूफे में आया है, तो कूफे में लाने वालों को जो इनाम मिला था सर लाने वालों को जनाब 100 दिरहम ज्यादा इनाम मिला उबैदुल्लाह इब्ने ज़ियाद की जानिब से। और ये चीज सबब बनी कि लोगों का ईमान कभी हुआ और ये वाकया सबब बना कि आज हम इस महफिल में जिक्र कर रहे हैं। सलवात पढ़े पर मुहम्मद वाले जनाब हबीब इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम से तकरीबन 10 साल बाद का बयान हुआ, 12 साल कन्फर्म नहीं है। बिलाखिर करबला में इमाम हुसैन से पढ़े थे, उमूमन बयान हुआ कि इमाम हुसैन 57 के थे, 67 के थे, 70 तक भी बयान हुआ। और बाज़ जगह बयान हुआ कि इतना इमाम हुसैन से ये मोहब्बत करते थे फरजंद रसूल अल्लाह के उनवान से कि उनके कदमों की खाक का भी एहतराम करते थे। अब इनका नाम जो फिर भी है और बाज़ जगह बगैर अलिफ के मुजहर ज्यादा मशहूरी है। अब जो इनके वालिद थे, एक दफा उन्होंने दावत की मौला अमीरुल मोमिनीन के इमाम हसन इमाम हुसैन की, तारीख में ये बयान हुआ और जनाब हबीब इब्न मज़ाहिर जो है वो छत पे जाके देख रहे थे इनके आने के बारे में। और जैसे ही वहां से उतरे, उतरने की कोशिश की तो बजाय उतरने के छत से गिर पड़े और दम निकल गए। अब अरब में मेहमान का खास एहतराम है और माँ बाप ने उनको, एक वक्त आया कि जनाब मज़ाहिर ने कहा कि मैं हाथ धोना चाहता हूँ आपके और हसन हुसैन के, तो उन्होंने कहा मैं तो धुलवा लूंगा लेकिन हसन हुसैन के हाथ आप नहीं धोएंगे क्योंकि आप किससे कहा? जनाब हबीब के वालिद से कहा। वो के बड़े ये भी थे लेकिन वो उनके वालिद हैं। हबीब कहाँ हैं? फिर आखिर उन्हें बताना पड़ा और मौला अमीरुल मोमिनीन ने फरमाया इमाम हसन इमाम हुसैन से, बल्कि खुसूसन इमाम हुसैन से, कि 2 रकअत नमाज पढ़ो और दुआ करो। इमाम हुसैन ने दुआ फरमाई, बल्कि इन सब ने दुआ की, इन सब ने नमाज पढ़ी और जनाब हबीब दोबारा जिंदा। तो यहां पे कहा जाता है जनाब मौला अमीरुल मोमिनीन इश्क इमाम हसन इश्क इमाम हुसैन में 2 दफा मरे, लेकिन उनकी ख्वाहिश ये थी कि आकाश मैं जिंदा हूं, मुझे कत्ल किया जाए, फिर मुझे मारा जाए, फिर मुझे कत्ल किया जाए, फिर मुझे मारा जाए। और बाज जगह नसाब की मोहब्बत का ये आलम था कि हमारे हमें कत्ल किया जाए, जला दिया जाए, हमारी राख को बिखरा दिया जाए, फिर जिंदा किया जाए, फिर कत्ल किया जाए, फिर जला दिया जाए। लेकिन जनाब हबीब वो हैं कि जो 2 दफा जान दे चुके हैं मौला अमीरुल मोमिनीन इमाम हसन इमाम हुसैन के लिए। रवायतों में नकल हुआ कि इमाम हुसैन ने खत लिखा और बाद का बयान हुआ कि जनाब ज़ैनब ने फरमाया कि जनाब हबीब को बुलाओ। अब ये जहन में रखें कि फौजों की फौजें आ रही हैं, फौजों की फौजें आ रही हैं, तबले बजाती भी आ रही हैं, मशलें जलाई जा रही हैं, हजारों की तादाद में फौजें आ रही हैं। रात को मशल जला के उस जमाने में ताकत का मुजाहरा होता था, दिन में तबले बजा के ताकत का मुजाहरा होता था। ये जो बाज लोग हमारे यहाँ आज़ादारी के रसूम पर एतराज करते हैं, याद रखें ईरान में इराक में मशलें जो जलाई जाती हैं वो इसी की याद में हैं कि कल वो मशलें जला के अहले बैत को डराते थे, आज हम अहले बैत की फौज है, ये हमारी मशलें हैं। कल वो तबल बजा के अहले बैत को धमकाते थे, डराते थे, बच्चे सहम जाते थे, आज हम ज़ैनब की और हुसैन की और सकीना की फौज है।
हर आजादारी की रस्म के पीछे एक बहुत ही पॉजिटिव किस्म की चीज है कि बड़े आराम से हमारे यहां लोग अपने आप को मॉडर्न समझ के जो है एतराज करते हैं, काम ये हो गया आजादारी और आजादारी की चीजों पर एतराज, और उसके बाद ये बताना कि हम बड़े मॉडर्न हैं। तो एक जाने फौजों की फौजें आ रही हैं और एक जाने इमाम हुसैन की मजलूमियत का आलम यह है कि एक बूढ़े को बुला रहे हैं। बूढ़ा, इसी वजह से हमने उम्र का जिक्र किया, एक बूढ़ा शख्स, हजारों की फौज नहीं, बूढ़ा शख्स। रिवायत में नकल हुआ कि जनाब हबीब इब्न मज़ाहिर के पास इमाम ने अपना खत भेजा कि बाज जगह उसका उसके जो अल्फाज नकल हुए, मिन अल गरीब इला अल हबीब, इन्ना नज़लना फी कर्बला, हम कर्बला में आ चुके हैं, वअंता तअलमू मकामना इंद रसूल, तुम जानते हो कि हमारा मकाम रसूल के पास क्या है, अगर तुम चाहते हो कि हमारी नुसरत करो बस जल्दी आ जाओ। ये खत मिला, परेशान है कूफे के हालात, ज़ौजा ये के घबराए हैं कि हत्ता बीवी को भी ना बताऊं, जो बात निकलने का अमकान है। बीवी ने सवाल किया किसका खत है, कहा हुसैन का, क्या है कि बुलाया है, क्या इरादा है, हालात खराब है, मैं बूढ़ा हूं। एकदम से बीवी को जलाल आया कि फैजंद रसूल बुराए, यहां पर उन्होंने सवाल किए बाकायदा कि अगर मैं चला जाऊं तो हमारी सारी जायदाद जब्त हो जाएगी। बीवी कहती कोई बात नहीं, हमारे बच्चे मारे जाएंगे, और ये होता था, तो कोई बात नहीं, तुम्हें भी असीर किया जा सकता है, कहा कोई बात नहीं। ये इम्तिहान था दर्जाते बुलंदी के लिए अपनी जौजा की, और इत्मीनान से जनाब हबीब निकले, बाज़ा का बयान हुआ कि अपना घोड़ा पहले ही बाहर भिजवा दिया था ये। और फिर एक वक्त आया कि कूफे में निकले, घोड़े पे सवार थे, अब मुमकिन है एक घोड़ा भिजवा दिया, एक पे सवार है, और रास्ते में एक और सहाबी रसूल मिले जनाब हजरत मुस्लिम इब्ने औसजा, ये भी बूढ़े, और जनाब मुस्लिम इब्ने औसजा से वो मिलते हैं और पूछते हैं कहाँ जा रहे हो, तो फरमाते हैं कि अपने बालों को रंगने के लिए मेहंदी या हिजाब लेने जा रहा हूं। फरमाते हैं चलो हुसैन आ गए हैं, अपने बालों को खून से रंगेंगे, ऐसा रंग जो कयामत तक नहीं हटने वाला है। यहां से ये दोनों निकले और एक वक्त आया कि इमाम हुसैन के खेमे के पास ये दो अफराद पहुंचे, साथ पहुंचे या अलग अलग पहुंचे, इम्कान ये है कि अलग अलग पहुंचे, क्यों कि उन्हीं यजीदी फौजों में से अंदर से इधर से निकलना है, और उस जमाने में जाहिर ये किया जाता था क्योंकि यजीदी फौजें जमा हो रही थी कि फौज में दाखिल हुए पहले और फिर इधर आ गए। बिलआखिर एक वक्त आया कि जनाब मुस्लिम की जब जनाब हबीब के जब आने की खबर हुई, इमाम हुसैन तो खुश हो ही गए, लेकिन मजलूमियत का आलम यह है कि जनाब ज़ैनब और तमाम बीवियों और बच्चे खुश हो गए। आप जानते हैं किस वजह के, हुसैन का एक तरफदार है। कैसे आलम में कि जब फौजों की फौजें आ रही थी, सबको इत्मीनान हुआ कि हुसैन का एक तरफदार आया है, और इस तरफदार के आने के बाद सानी या जहरा ने जनाब हबीब को सलाम कहलवा दिया, और ये सलाम कहना था कि जनाब हबीब की आंखों से आंसू निकल गए, जनाब हबीब समझ गए कि हुसैन की तन्हाई का ये आलम है कि सानी जहरा मुझे सलाम कर रही हैं। एक जानिब उनके दिल में बड़ा फख्र होगा कि या अल्लाह तूने मुझे ये मकाम अता फरमाया कि फातिमा की बेटी को खुशी नसीब हो, मेरे आने की वजह से फातिमा की बेटी को खुशी नसीब हो, लेकिन दूसरी जानिब वो इंतहाई गमगीन हुए कि फातिमा की आल आज इतनी मजलूम है कि मुझ जैसे के आने का इंतजार था। अजरकुम अल्लाह, एक वक्त आया कि जनाब ज़ैनब ने सलाम भिजवाया, एक वक्त आया कि जनाब हबीब ने अपने सर पे खाक डाली और कहा कि आज ये आलम हो गया रसूल और आले रसूल पर कि हबीब जैसे का इंतजार हो और हबीब जैसे के आने पर इत्मीनान हो। अजरकुम अल्लाह,
ایک وقت آیا کہ شب عاشور ہے. شب عاشور وہ ہے کہ جب سب اپنے اپنے آپ کو بھی تیار کر رہے ہیں, ایک دوسرے کو تیار کر رہے ہیں. ایک خیمے کے پاس سے جناب زینب گزری, بعض جگہ بیان ہوا تو جناب حبیب یہ فرما رہے تھے کہ خبردار کہیں ایسا نہ ہو کہ بنی ہاشم میں سے کوئی پہلے قتل ہو جائے, پہلے ہمیں جانے دینی ہیں, ہمارے لیے ہمیشہ کا یہ ننگ ہوگا. کون سا ننگ؟ دنیا کا ننگ نہیں. وہ فرماتے ہیں کہ ان کے دل میں کیا تھا, کہیں قیامت تک کے لیے ہم پیچھے نہ رہ جائیں کہ بنی ہاشم ہم سے پہلے چلے گئے. ہمیں یہ کرنا ہے کہ رسول کے خاندان پہ پہلے اپنے آپ کو قربان کرنا ہے, کبھی ایسا نہ ہو جائے کہ رسول کے خاندان کا ایک فرد چلا جائے ہم سے پہلے. اور بعض جگہ بیان ہوا کہ جناب زینب نے فرمایا کہ بھیا اپنے اصحاب کا امتحان لے لیا ہے, ممکن یہ دونوں واقعات ہوئے ہوں لیکن ایک کے بعد ایک, پہلے جناب زینب کا واقعہ, بعد میں جناب حبیب کی وہ گفتگو سنی کہ فرماتے ہیں کہ بنی ہاشم سے پہلے ہمیں اپنی جانیں دینی ہیں. اجرکم اللہ. ہاں مومنو, ایک وقت آیا صبح عاشور حجہ تمام کرنے کے لیے جناب حبیب خطبہ دیتے ہیں, سمجھانے کی کوشش کرتے ہیں لیکن کوئی نتیجہ نہیں نکلتا. ہاں مومنو, یہ وہ وقت ہے امام حسین کے اصحاب اور انصار جا رہے ہیں, جناب حبیب کی زوجہ کوفے میں, بعض جگہ مقاتل میں زبان حال بیان ہوتا ہے کہ جب جناب زینب کوفہ پہنچی تو جناب حبیب کا بیٹا بھی ملا امام زین العابدین سے اور جناب حبیب کی زوجہ بھی ملی, کچھ مقنے بھی لائی ہوں گی, کچھ چادریں بھی لائی ہوں گی, لیکن جناب زینب نے حبیب کے احترام میں جناب حبیب کی زوجہ کا بھی احترام کیا کہ بی بی تیرا میں شکریہ ادا کرنا چاہتی تھی. اجرکم اللہ. ہاں مومنوں, ایک وقت آیا کہ جناب حبیب رن کی اجازت چاہتے ہیں, کبھی جناب مسلم ابن اوسجا گئے, کبھی جناب حبیب ابن مزار اور انصار جا رہے ہیں. اب ایک بوڑھا جا رہا ہے رسول کی بارگاہ میں اپنی قربانی کو پیش کرنے کے لیے, علی کی بارگاہ میں اپنی قربانی کو پیش کرنے کے لیے, فاطمہ کی بارگاہ میں اپنی قربانی کو پیش کرنے کے لیے, حسن حسین کی بارگاہ میں اپنی قربانی کو پیش کرنے کے لیے اور زینب کی بارگاہ میں اپنی قربانی کو پیش کرنے کے لیے. اجرکم اللہ. ایک وقت آیا کہ جناب حبیب نے شیر کی طرح سے حملہ کیا, وہ مولا امیر المومنین کے اصحاب میں سے تھے, جنگوں میں بھی شرکت کی, علی کے بعد اب انہیں کربلا میں موقع ملا, ان کی حسرت تھی کہ کبھی شہکاش میں شہید ہو جاتا, صفیر میں یا جمل میں یا نہروان میں, لیکن حبیب کو یہ موقع نہ ملا. لیکن آج حبیب اس خواہش پر پہنچنے والے ہیں, شہادت کے لیے بے چین ہیں, ہر جانب سے حبیب کا مقابلہ ہوا, ہر جانب سے حبیب کو گھیر لیا گیا, رن میں ایک ندا بلند ہوئی, ہر جانب سے گھیر لو, تلوار کے وار, تیر کے وار, ہر جانب سے وار. حبیب کی ندا بلند ہوئی, السلام علیکہ یا ابا عبداللہ. امام حسین کے دل پہ کیا گزری ہوگی, بس مصائب ختم ہو گئے, جو حبیب کے آنے سے مطمئن ہوئی وہ زینب کے جس نے حبیب کو سلام کہلوایا, بس مصائب ختم ہو گئے. ایک تصور کریں کہ جب یہ ندا رن میں گونجی, السلام علیکہ یا ابا عبداللہ, امام حسین جگہ سے اٹھے, کس طرح سے زینب نے گریہ کیا ہوگا, ام کلثوم نے گریہ کیا ہوگا کہ ہائے میرے بھائی کا ایک مددگار اور چلا گیا. ماتم حسین.